हेलो फ्रेंड्स, आज वीडियो रे आपणक केश टिप्स रही। नंबर 1, केशर समस्या अल्प बहुत समस्तंकर रही, किंतु दरकार ठारू अधिक केश उपुड़िले आमे समस्ते चिंतित हो पड़ू। चिंतारू अधिक केश उपुड़ार देखा जाए। तेणु जदि केश अधिक परिमाण में उपुड़ुछि आपण प्रथमे टेंशन नेबा बंद करंतु। सकाळे केवल 10 मिनिट पाई मेडिटेशन करंतु। मेडिटेशन द्वारा मस्तिष्क और मन उभय शांत रहिबा द्वारा टेंशन कमिबो और टेंशन द्वारा हेउथबा प्रॉब्लम मध्य कमिबो। टिप नंबर 2, एहा सत्वे जदि केश उपुड़िबा लागि रहुछि तेबे जड़ा तेल को केशरे लगांतु। एहाकु भल भाबरे स्कैल्प रे मसाज करंतु। 1 घंटा रखंतु, एहीपरि छाड़ी दियंतु। 1 घंटा परे माइल्ड शैम्पू रे केश वाश करंतु। किछि दिन एपरि कला परे केश उपुड़िबा कमी जिवो। नंबर 3, बेले बेले देखा जाए जे केश को धोइबा परे संगे संगे मुंड कुंडाइले मध्य केश उपुड़ी थाए। सेथिपाई केश भल भाबरे सुखी जिबा परे पानिया रे कुंडांतु। केश धोइबा परे बड़ दांत और फांका दांत थिबा पानिया रे ही मुंड कुंडांतु। नंबर 4, शीत ऋतुरे मार्केट रे बहुत अँला बिक्री हुए। आपण कंचा अँलार जूस पियंतु। केश उपुड़िबारु रिहाती पाइबे। किछि अँला को काटी खरारे सुखाई आपण वर्ष सारा यूज पई रखि परिबे। एही सुखिला अँला को पेस्ट करी एही पेस्ट को मेहंदी रे मिसाई केशरे अप्लाई करंतु। केश उपुड़िबा बंद हेबा सहित कला और घंच मध्य होई जिवो। टिप नंबर 5, बेले बेले डैंड्रफ जोगु मध्य केश उपुड़िबा समस्या देखा जाए। डैंड्रफ कमेवा पाई स्कैल्प रे लेंबू रस घसी माइल्ड शैम्पू रे केश धोई नियंतु। उषुम नड़िया तेल रे लेंबू रस मिसाई लगांतु। शीत दिने गरम पानी रे केश धुअंतु नाही। अधिक गरम पानी रे केश धोइले ड्राइनेस बढ़े और केश ड्राई होई डैंड्रफ बढ़े। एही टिप्स गुड़ी को अप्लाई करिबा सहित केशरे हार्मफुल शैम्पू लगाइबा बंद करी केवल माइल्ड शैम्पू बा हर्बल शैम्पू यूज करंतु। कंडीशनर यूज न करी सप्ताह थरे किंबा 2 थर दही लगांतु। दही द्वारा केश स्मूथ हो जाए और केश छेंडिबा उपुड़िबा बंद हुए। वीडियोटी भल लगिले सब्सक्राइब करिबा सहित लाइक शेयर करिबा भूलिबेनी।